क्यों? पसंद नहीं है क्या? सब लोग पसंद करता है। मुझे ज्यादा से पसंद है। एक बात बता, जब एक आदमी इतना पसंद करता है पूरा महिलाओं के साथ सोने के लिए, क्यों हमको नहीं है? मैं किसी को ढूंढ के नहीं चाहती हूँ, सब लोग मुझसे ढूंढ के आ रहा है। आई फील प्राउड। उगती नहीं हो? ये एक जानकारी है ज्यादा मर्द के साथ जाने के लिए।